एक पुराने से घर में रहते थे। बिल्लू बिल्ली खुद को सबसे चालाक समझने वाली और चिंटू चूहा दिमाग का बॉस। दोनों का दिन बिना लड़ाई के शुरू ही नहीं होता था। पहला सीन, पनीर का मामला। रसोई में पनीर रखा था। चिंटू चुपके से आया और बोला, आज तो पार्टी होगी। जैसे ही उसने पनीर उठाया, धड़ाम, बिल्लू कूद पड़ी, पकड़ लिया। चिंटू हंसते हुए बोला, पहले पकड़ो फिर बोलना। बिल्लू ने छलांग लगाई, टेबल, कुर्सी, अलमारी, लेकिन चिंटू पहले से ही पाइप के अंदर। बिल्लू गुस्से में, रुको, आज छोड़ूंगी नहीं। चिंटू, कल आना, आज टाइम नहीं है।